भारत के 5 ऐसे ट्रैक्टर जो बड़े से बड़े गन्ने और रेत की ट्रॉली को खींचने का दम रखते हैं। नंबर 5 पे आती है अर्जुन 555 DI, इसका प्राइस है 8 लाख रुपए। नंबर 4 पे आती है फार्म ट्रैक 60 पावर मैक्स, कैश प्राइस 9 लाख रुपए। नंबर 3 पे आती है जॉन देयर 5310, इसका प्राइस है 12 लाख रुपए। नंबर 2 पे आती है स्वराज 855, कैश प्राइस 8 लाख रुपए। नंबर 1 को जाने से पहले अपना फेवरेट ट्रैक्टर मुझे कमेंट में जरूर बता देना। उससे पहले हे भगवान, जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को एक लाइक करे, उसके माता पिता को कभी तकलीफ मत देना और हमेशा खुश रखना। इससे पहले अगर आपको भी डेली के 2 से 3 हजार रुपए कमाने हैं तो मेरे भाइयों में एक शानदार से ऐप का लिंक है, उसे जाकर जल्दी से डाउनलोड कर लो। और अगर आप इस ऐप को अपने फोन में 5 दिन तक लॉगिन रखते हो तो आपको 2400 रुपए इंस्टेंट कैश मिलेंगे, जिसको आप अपने पेटीएम या किसी भी UPI में विड्रॉ कर सकते हो। तो लेट किस बात की, जाओ और जल्दी से डाउनलोड करो हनुमान जी की कृपा से। नंबर 1 पे आती है न्यू हॉलैंड 5620, खैर कैश प्राइस 13 लाख रुपए।